हाय फ्रेंड, कंप्यूटर सीखो में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि जो मेरा चैनल है कंप्यूटर सीखो, इसमें मैंने बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हैं जो कि हमारे मोबाइल, पीसी, लैपटॉप, टेक्नो से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम मैं अपने चैनल में सॉल्व करता हूँ। और इससे जो मेरे व्यूवर्स अटैच है मुझसे जैसे भी क्वेश्चन करते हैं मैं उससे रिलेटेड वीडियो बना करके अपने चैनल पर जो है अपलोड कर देता हूँ, जिससे कि उन क्वेश्चन का उनको रिप्लाई मिल जाता है और उनकी जो भी क्वेरी होती है मोबाइल, पीसी, लैपटॉप, टेक्नो से रिलेटेड तो सॉल्व हो जाती है। तो ऐसे ही आपके दिल में भी कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी, कोई भी आशंका जो है मोबाइल, पीसी, लैपटॉप, टेक्नो से रिलेटेड हो तो आप बेझिझक क्या करें, देखिएगा मेरी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, जिससे कि मैं उससे रिलेटेड वीडियो बना सकूँ और आपके क्वेश्चन का आपको रिप्लाई दे सकूँ। और आप मेरी हर कोई सी वीडियो देखना चाहते हैं तो देखिएगा नीचे का जो रेड कलर का सब्सक्राइब का ऑप्शन आ रहा है, इसे क्लिक करेंगे तो क्या होगा, मेरे चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा, जिससे कि मैं जो भी वीडियोज़ अपलोड करता हूँ वो आप तक ईजी वे में मिल जाएगी और आपको उसका फ़ायदा होएगा। तो आई होप आप करेंगे दोस्तों, जिससे कि आपको काफ़ी फ़ायदा होगा और काफ़ी चीज़ें जो है आपको सीखने को मिलेंगी। तो चलिए दोस्तों, आज का जो सब्जेक्ट है वो मेरा सब्जेक्ट है, अगर आप जो है तत्काल में जो है कोई टिकट लेना चाहते हैं, अगर आपको जो है ऑनलाइन नहीं मिल रहा है तो तत्काल में भी जो आप जो है घर बैठे अपने मोबाइल से जो है ले सकते हैं। वो कैसे लेते हैं, उसके लिए जो है आपको क्या करें, प्ले स्टोर में जाएँ, वहाँ पर एक सॉफ्टवेयर जो है आपको इंस्टॉल कर डालना है। वो ये है, देखिएगा इधर आप देखिए IRCTC, सॉरी IRCTC तत्काल, ठीक, फास्ट टिकट बुकिंग है, इसमें आप तत्काल में टिकट ले सकते हैं। ठीक है, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आप घर बैठे ही ले सकते हैं। ठीक है, तो ये देखिएगा ट्रेन IRCTC तत्काल, ये जो आ रहा है, ये आ रहा है, आपसे जो है क्लिक करके ट्रेन IRCTC तत्काल ये डालेंगे तो ये आ जाएगा, तो ओपन कर लें आप। ठीक है, और अगर आपको वैसे टिकट नहीं मिल रहा तो आप तत्काल में जो है टिकट ले सकते हैं। तत्काल सीट वैलिडिटी, तत्काल टाइमिंग, तत्काल बुकिंग गाइड, और ये सारे जो है इसमें नंबर आ रहे हैं और इसमें फेयर भी आ रहे हैं, किसका कितना है सारा आप इसमें चेक कर सकते हैं। ये देखिएगा तत्काल फेयर में जो है आप क्या करें, जो कहाँ से कहाँ तक का डालना वो उधर डाल सकते हैं, ट्रेन नंबर, और इधर जो है अपने जो है सोर्स स्टेशन कोड, डेस्टिनेशन स्टेट हो, क्लास, फेज, ये सारी इधर डालकर आप क्या कर सकते हैं, गेट फेयर अपना जो है इसका गेट चेक कर सकते हैं। ठीक है, और ये जो है इसमें जो और भी ऑप्शन है, आप जो क्या कर सकते हैं, इसमें टाइमिंग दे सकते हैं, सीट अवेलेबिलिटी दे सकते हैं, कितनी वेटिंग है वो सब इसमें शो होगा। ठीक, तो ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, आपको तत्काल टिकट लेना है तो उसके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल सॉफ्टवेयर है। ठीक है, तो आई होप का आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों, पसंद आई तो शेयर करें, जिससे कि दूसरे भी इसका फ़ायदा उठा सकें और दूसरों को भी इस चीज़ का ज़्यादा इल्म हो सके। अगर आपके दिल में इससे रिलेटेड और कोई भी क्वेश्चन क्योरी हो, बेझिझक आप मेरी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, जिससे कि मैं उससे रिलेटेड वीडियो बना सकूँ और आपका क्वेश्चन का रिप्लाई दे सकूँ। और आप मेरी हर कोई सी वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे रेड कलर का आपका ऑप्शन आ रहा है, इसे क्लिक करेंगे तो क्या होगा, मेरे चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा, जिससे कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करता हूँ वो आपको सीधे वे में मिल जाएगी और आपको उसका काफ़ी फ़ायदा होगा। आई होप आप ऐसा करेंगे दोस्तों, जिससे कि आपको काफ़ी फ़ायदा होगा, काफ़ी चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। तो इंशाल्लाह और वीडियो रखूँगा आपके सामने। तब तक के लिए दोस्तों अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर।